व्हेल मछली के अटैक्स के वीडियो तो आपने कई बार देखे होंगे, लेकिन आज हम देखेंगे कि क्या होता है जब एक व्हेल मछली किसी के मुंह पर छींक मारती है। स्नो एवलांच यानी हिमस्खलन के दौरान एक खरगोश इसकी चपेट में आ गया, लेकिन इसमें फंसने के बाद खरगोश जबरदस्त तेजी से बर्फ के ऊपर भागा और जिंदा बच निकला। इस खरगोश की फुर्ती ने वीडियो देखने वाले हर व्यक्ति को हैरत में डाल दिया। बम पर मारने से इंसानों को गुस्सा करते हुए आपने कई बार देखा होगा, लेकिन आपको शायद ही पता होगा कि बम पर मारने से कुत्तों को भी उतना ही गुस्सा आता है जितना कि इंसानों को। आज तक आपने कछुए का ढीला ढाला रूप ही देखा होगा, लेकिन इस क्लिप में जो कछुआ आप देखने जा रहे हैं वो वाकई काफी तेज तर्रार है। अपनी शैल पर चिपके छोटे से जानवर को उतारने के चक्कर में ये कछुआ कितनी तेज से तैर रहा है। कुत्तों के स्मार्टनेस को आप इस छोटे से वीडियो से नोटिस कर सकते हैं। इस कुत्ते का मालिक कपड़े लेकर छत पर चढ़ रहा था, लेकिन इसी बीच उसके कपड़ों में से एक जुराब नीचे गिर जाता है। ये देखकर कुत्ता जुराब को उठाता है और अपने मालिक को दे देता है। वहीं ये एक और कुत्ता भी अपने मालिक को पौधे उगाने में मदद कर रहा है। Okay, good. That's it. Thank you. इस क्लिप में आप देखेंगे कि एक विशालकाय जहाज को तट से रवाना करते समय उसके चेन्स को किस तरह खोला जाता है। आमतौर पर आपने ऐसी बर्फ देखी होगी जो महज हल्का सा जोर लगाने से टूट जाती है, यानी कि उस बर्फ में जरा सी भी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। लेकिन इस क्लिप में दिखाई गई झील पर मौजूद बर्फ में एक ऐसी लोच है जो शायद ही आपने पहले कभी किसी बर्फ में देखी होगी। अपने नाक को दबाकर मुंह के बराबर फ्लैट करने वाला इंसान आपने शायद ही पहले कभी देखा होगा। इसे देखकर ऐसा लगता है कि मानो इसके नाक में किसी भी प्रकार की हड्डी है ही नहीं। ये वीडियो एक कार्गो शिप में काम करने वाले शख्स ने बनाया। वीडियो में इस शख्स ने पूरी दुनिया का टाइम लैप्स वीडियो शूट किया। एक रईस लड़का रोड पर अपनी लैम्बो से शो ऑफ करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इन जनाब को कार से तेज आवाज और एग्जॉस्ट से फायर निकालने की कोशिश भारी पड़ी। एग्जॉस्ट से आग तो निकली, लेकिन ये आग ज्यादा बढ़ गई और इस आग ने पूरी कार को राख कर दिया। दुबई शहर के टाइम लैप्स वीडियो में आप देखेंगे कि 1984 से 2018 तक दुबई में कितने परिवर्तन आए और इन सालों में दुबई कितना विकसित हुआ। एक बिल्डिंग में आग लगी जिसे बुझाने के लिए फायर फाइटर तो आ गई, लेकिन रास्ते में एक कार खड़ी होने के कारण बिल्डिंग के पास नहीं आ पाई। ऐसे में लोगों ने इकट्ठा होकर कार को उठाकर साइड में कर डाला। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।